हेलो, नमस्कार। मैं साधना सिंह। मैंने ऑनलाइन रेकी हीलिंग पूनम मैम से सीखी है। रेकी लेवल 1, 2 एंड 3। इससे मैंने अपनी 1 साल पुरानी खांसी को ठीक कर लिया, जिससे हर जगह दिखा लेता जो आराम नहीं मिला था। लेकिन 24 पार्ट की हीलिंग करने से मैंने अपनी खांसी को पूरी तरह ठीक कर लिया बिना दवाई के। और एंजल थेरेपी भी मैंने सीखी है पूनम मैम से, उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ा है। जब भी हम एक टाइम फिक्स कर रखे हैं कि हाँ इस टाइम हमें एंजल से कांटेक्ट करना, हम कैंडल जलाते हैं, उनको एंजल को याद करते हैं, तो अब ऐसा हो गया कि एंजल अपने आप उस टाइम पे कनेक्ट करती हैं। इनकी एनर्जी हम सबको फील होती है। बच्चे भी हीलिंग करने लगे, मेडिटेशन करने लगे। बच्चों का भी मतलब इस टाइम मेरे बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो उनको भी इस पे ट्रस्ट हो गया कि हाँ एंजल्स हैं जो हमें गाइड करती है, प्रोटेक्ट करती हैं, हमारे साथ रहती है। रेकी हीलिंग, रेकी भी उनके साथ है, रेकी भी उन्होंने किया हुआ है। तो मैं सबको यही सजेस्ट करूँगी कि भाई रेकी अपनी लाइफ में रेकी को लाना बहुत अच्छी बात है। आपके लिए ज़रा ज़रा से काम या माइंड डिस्टर्ब होगा तो उसके लिए आपको किसी और के पास नहीं जाने की, सिर्फ आप रेकी को अपनी लाइफ में ले आइए, आपका सारे काम बनेंगे। और थैंक यू मैम, थैंक यू एंजल, थैंक यू रेकी शक्ति, थैंक यू थैंक यू थैंक यू मेरी लाइफ में आने के लिए, मेरे साथ देने के लिए, मेरे साथ हमेशा रहने के लिए। थैंक यू रेकी शक्ति।